And we are discussing about the functions of state, and we discuss different ideas and different concepts regarding the functions of state. There are certain primary functions, there are certain secondary functions, and few political thinkers call them as the essential functions and the optional functions. And today we will see that what's the Islamic concept of welfare state, and it is regarding the functions of a state that we see that how much a state intervene in the affairs of the people, and what actually state leave certain things on the people. So Islam actually aims at establishment of a just and stable political order, as well as that of righteous society based on fair play and justice. So this is the basic objective which Islam wants to achieve, that there must be a just and stable political order, where there must not be any kind of lawlessness and anarchy or any chaos in the society. Because if there will be instability, there will be unjust political order, so definitely it might harm the society. And it is needed that the state must be stable, and it must be based on justice, and it must be a righteous society that people are actually propagating, and people are following the right way, and the society must be based on fair play and justice, and everyone is will be provided equal opportunities. There must not be any kind of discrimination, and this is what Holy Prophet said on many occasions. Even in Quran said that whatever we have created you in different tribes, just for the introduction, just for identification, not for anything that you people are having some privileges. But the criteria which Islam set for the respect and honor, that is, that who fear God and who avoid sins. So no discrimination on the day of Hajjatul Wida, when on the Hazrat Bilal and Hazrat Usama bin Zaid both were standing with Holy Prophet, and he said that, "O believers, if a black, Ethiopian, African is made your ruler, you are supposed to follow him." So that's mean that Islam has no discrimination. What we see in the current political environment in many countries like United States, we see that people are being targeted, people are being convicted on the basis of color. And sometimes the women, even they are being targeted in United States, who is considered as the champion of human rights. So no discrimination in Islam. So Islam wants a righteous society who promote the right way, who promote the good and the acceptable and valid values in the society. And for the enforcement of justice, Islam believes neither in uncontrolled economic pattern as portrayed by capitalism, nor bears an affinity with its socialistic solution in which the whole family of individual is rendered into excessive legal restraints. So we know that capitalism उसको वो अनकंट्रोल्ड इकोनॉमिक पैटर्न देता है कि
के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इख्तियार दें, वो अपने तौर पे जो करना चाहते हैं वो करें। लेकिन इस्लाम बेसिकली इसको बिलीव नहीं करता। इस्लाम दो तरह के पैटर्न भी देता है कि कुछ काम स्टेट को करने हैं वो स्टेट को करने चाहिए और बिल्कुल ही अनकंट्रोल्ड नहीं होना चाहिए। लेकिन इवन इस्लाम ने जो भी इकोनॉमी है, लाइक द कंसेप्ट ऑफ इंटरेस्ट है, सूद का जो मसला है, आप उसको देख सकते हैं कि इस्लाम ने सूद को हराम करार दे दिया। अब बेसिकली लोग आपस में ये एक दूसरे के साथ ये ट्रेड कर सकते हैं इन कैपिटलिज्म, लेकिन इस्लाम ने इससे रोक दिया। तो बेसिकली कुछ ना कुछ कंट्रोल किया उसने, इसलिए कि जो अगर इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ता रहेगा तो डेफिनेटली लोग उसको पे नहीं कर पाएंगे, और जब वो पे नहीं कर पाएंगे तो वो एक कंप्लीट या एक फॉर एवर या परमानेंट परपिचुअल किस्म की स्लेवरी में चले जाएंगे। जैसे अभी हमारे यहाँ ये हो रहा है कि वी आर पेइंग इंटरेस्ट ऑन दी डेट वी रिसीव फ्रॉम IMF, कि वो इतना बढ़ जाता है कभी कभार कि हम उसके वो जो इंटरेस्ट है वही पे करने में लगे रहते हैं। तो इसी तरह से बहुत सारी और चीज़ें जो इस्लाम ने, वो एक जैसे ज़कात का है कि आपको 2.5% आपको देना है। तो ये बेसिकली इस्लाम ने अनकंट्रोल जो पैटर्न है जिसको कैपिटलिज्म फॉलो करता है उसको, ये नहीं कि इस्लाम जो है वो कैपिटलिज्म या जो उसके कुछ नज़रियात हैं उसको प्रमोट नहीं कर, इस्लाम आपको इजाज़त देता है कि आप अपने तौर पे जो करना चाहते हैं वो करें, लेकिन बिल्कुल ही जो ये समझे कि अनकंट्रोल किस्म का सिस्टम नहीं देता, और ना ही सोशलिस्टिक सोल्यूशन है कि जिसमें जो भी जितने भी लोग होते हैं वो सारे के सारे वो बहुत सारे लीगल रिस्ट्रेंट में अपन को डाल देते हैं, यानी वो स्टेट उन पे ज़्यादा से ज़्यादा या सोसाइटी उन पे ज़्यादा से ज़्यादा पाबंदियाँ लगा देती है कि ये करना है ये नहीं करना, तो ये बुनियादी तौर पर उन लोगों के लिए भी मुश्किल हो जाती है। तो एक मिक्स किस्म का सिस्टम है जो कि इस्लाम देता है। One aspect of this program includes the enforcement of welfare system through the state machinery. अब स्टेट मशीनरी का क्या काम है, वो क्या करती है, वो के लोगों के बेसिक नेसेसिटीज़ प्रोवाइड करना, वो इस्लाम कहता है कि ये स्टेट की जिम्मेदारी है। लोगों को अच्छा खाना मिलना चाहिए, उनको पहनने को अच्छा मिलना चाहिए, रहने को अच्छा मिलना चाहिए। और द होली प्रॉफिट सेड दैट इस्लाम एंड गवर्नमेंट आर ट्विन, नन ऑफ टू कैन रिमेन आइसोलेट, एंड इस्लाम इज़ लाइक ए बिल्डिंग वेल गवर्नमेंट इज इट्स गार्डियन। इस्लाम और गवर्नमेंट, अब बेसिकली आर ट्विन का मतलब यह है कि जब अगर आपने कोई गवर्नेंस करनी है तो यू मस्ट डू इट इन अकॉर्डेंस विद इस्लामिक वैल्यूज और इस्लामिक इंजंक्शन, और इन दो को आप अलहदा नहीं कर सकते। अगर आप एक इस्लामिक स्टेट में ये कहें कि आप गवर्नमेंट करेंगे और विदाउट इस्लामिक वैल्यूज़ और इस्लामिक प्रैक्टिसेस करेंगे, तो डेफिनेटली दे कैन नॉट रन टुगेदर, दैट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम, बिकॉज इस्लाम एंड गवर्नमेंट आर ट्विन, द होली व्हाट होली प्रॉफिट सेड, ये दोनों को इकट्ठा आपको लेके चलना है। और इस्लाम एक बिल्डिंग है और गवर्नमेंट बेसिकली उसकी एक मुहाफिज है, जो कि अब गवर्नमेंट डेफिनेटली ही विल टेक ऑल दो स्टेप्स विच थ्रू विच द इस्लाम कैन कैन फ्लोरिश, इस्लाम को ज़्यादा से ज़्यादा उसकी तालीमात को आम करने के लिए वो गवर्नमेंट को पूरा किरदार अदा करना हो चाहे, इस्लामिक वैल्यूज़ को माशरे में आम करने, ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है। और अ बिल्डिंग विदाउट फाउंडेशन डिमोलिशेस एंड अ पर्सन इज रॉब्ड ऑफ हु हैज नो गार्डियन। तो बेसिकली जो गवर्नमेंट है, इस्लाम एक इस्लामिक स्टेट में गवर्नमेंट है, उसके फाउंडेशन इस्लाम है, और हर रसूल ने फरमाया कि वो शख्स जिसका कोई मुहाफिज ना हो उसको लूट लिया जाता है।
तो बेसिकली स्टेट्स जो होती हैं ये इस्लाम की वैल्यूज़, इस्लाम की अकदार, उसकी मुहाफिज होती हैं। उनको हर तरह से इस्लामिक अकदार को प्रमोट करना चाहिए, उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए। और द सेकेंड मेथड, अब इसका बुनियादी मकसद ये जो वन पहला एस्पेक्ट है उसका यह है कि स्टेट को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी जिम्मेदारियाँ निभाते हुए लोगों का ख्याल करना चाहिए, लोगों को जो बेसिक ज़रूरतें हैं वो पूरी करनी चाहिए। और इस्लामिक वैल्यूज़ में यही है बेशुमार, अगर आप कुरान पाक और हदीस में देखें तो यही वाला यहुद्दु वला ताअमिल मिस्कीन, कि वो ये कहा गया कि जो अहले ईमान हैं द बिलीवर्स वो एक दूसरे को इंकरेज करते हैं कि आप जो गरीब लोग हैं उनको खाना खिलाएं। तो ये ऐसी तालीमात को माशरे में आम करना ये स्टेट की जिम्मेदारी है। द सेकेंड मेथड फॉर क्रिएशन ऑफ वेलफेयर सोसाइटी कंसनट्रेट ऑन फोस्टरिंग फ्रेटरनल फीलिंग्स लव ब्रदरहुड चैरिटी, लाइक कि तुम सारे लोग मुसलमान हो। ये होली प्रॉफिट ने खुतबे हजतुलविदा में कहा था कि यू आर ब्रदर, तो एक वन बिलीवर इज द ब्रदर ऑफ अदर एंड यू आर द ब्रदर्स अमंग देमसेल्व्स, आप एक दूसरे के भाई हैं और तमाम मुसलमान एक दूसरे के भाई भाई हैं। फिर इसी तरह इन्नमल मुमिनूना इख्वा, कि तमाम मोमिनीन बिलीवर्स आपस में भाई भाई हैं। तो बेसिकली इस्लाम एक ऐसी सोसाइटी, वेलफेयर सोसाइटी, जो कि आपस में भाईचारे को फ़रोग दें, आपस में मोहब्बत को फ़रोग दें। और फिर उसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे जो खैरात, जो लोग अहले सरवत हैं, जो ज़्यादा जिनके पास माल और दौलत है, इस्लाम उनको बुनियादी तौर पे वो इंकरेज करता है कि वो जितना लोगों को खैर इस्लाम अडॉप्ट्स द मोस्ट बैलेंस्ड पाथ इन इट्स दे सकते हैं। वो इस्लाम का जो व्यू है बेसिकली चीजें इस्लाम ने कंपलसरी कर दी, तवाज़ुन की ज़कात आप ये कह सकते हैं इज नॉट एन ऑप्शनल, चूंकि इस्लाम ना तो मुकम्मल इज मैंडेटरी फॉर एवरीवन, स्टेट कंट्रोल चाहता है वो है कि हाँ बस हर तरफ स्टेट के हो, लोगों को जो उनका नेचुरल डिस्पोजिशन है, तो ये बेसिकली इस तरह उसका इस्तेमाल न कर सके, ऐसी सोसाइटी जिसमें ना ही के दरमियान भाईचारा, इंडिविजुअल्स को इतनी छुट्टी दे सकते हैं एक दूसरे का बाहमी ख्याल रखने वाले वो लोगों पे छोड़ दिया जाए, उसको इस्लाम प्रमोट, क्योंकि इस्लाम के दिनों में भी बहुत सारे लोग थे जो तिजारत करते थे अपने तौर पर करते थे एंड इस्लाम ने कभी उनसे मना नहीं किया, बल्कि उनके लिए उसूल वजा किए कि आपको ये करना है और ये नहीं करना। यानी अगर तिजारत में भी करना है तो आपने अच्छा माल बेचना है, अच्छी चीज़ें बेचनी है, और अगर किसी चीज़ में कोई ख़राबी हो तो आपने वो जो ख़रीदने वाला है उसको बताना है कि इस चीज़ में ये ख़राबी है। तो इस्लाम इस तरह का बुनियादी तौर पर एक माशरा और ऐसे बुनियादी तजारती उसूल वज़ा करना चाहता है। पॉलिटिकल और सोशल एस्पेक्ट्स ऑफ लिबर्टी एज अपहेल्ड बाय वेस्टर्न लिबरलिज्म एंड सोशलिस्ट मिथ ऑफ इक्वालिटी कैन बी फाउंड इन अ बैलेंस फॉर्म इन इस्लाम। तो ये दोनों को मिलाकर कुछ चीज़ें वो लिबरलिज्म की भी हो सकती हैं, सोशलिज्म की भी हो सकती हैं, तो वो इस्लाम बुनियादी तौर पर दोनों को कवर करता है। ये नहीं है कि पूरी मुकम्मल तौर पे उन्हीं नज़रियात को, बल्कि कुछ चीज़ें वो जैसे लिबरलिज्म में मौजूद हैं उनको डिस्करेज भी करता है, और जो सोशलिस्टिक की अच्छी चीज़ें हैं इस्लाम उनको अडॉप्ट करता है। तो इस्लाम का जो मेकनिज़म है, इस्लाम का जो रियासती निज़ाम है जिसको आप स्टेट के फंक्शंस कहते हैं या स्टेट मशीनरी, वो डिफरेंट है बाकी सिस्टम से। अब स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि वो टू रिस्पॉन्सिबल टू प्रोवाइड बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ टू ऑल सिटीजन्स एंड गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टेड टू एम्प्लॉय ऑल मटीरियल सोर्सेज एट इट्स डिस्पोजल फॉर द वेलबींग ऑफ द सोसाइटी। स्टेट की बुनियादी जिम्मेदारियों में यह है कि जितनी भी बुनियादी चीज़ें हैं, बुनियादी ज़रूरतें हैं, बुनियादी ज़रूरतें क्या हो सकती हैं, रोटी कपड़ा मकान ताकि इंसान ज़िंदा रह सके,
आज के दौर में तो कुछ चीज़ें ज़्यादा ज़्यादा हो गई हैं, इंसान की ज़रूरतें, बुनियादी ज़रूरतें भी ज़्यादा हो गई हैं, तो ये चीज़ें स्टेट को प्रोवाइड करनी चाहिए, बिकॉज स्टेट इज़ लाइक अ मदर, और वो उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो सब चीज़ों का ख्याल रखे, और गवर्नमेंट को वो उससे ये तवक्को रखी जाती है कि वो जितने भी मटेरियल सोर्सेज हैं वो फेलबिंग ऑफ द सोसाइटी के लिए खर्च करें। चूंकि आपने देखा कि व्हेन इन द ईरा ऑफ अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर, बहुत सारी स्टोरीज मौजूद हैं कि वो रात को गलियों में घूमते रहते थे और देखते थे कोई कोई परेशान तो नहीं है, कोई ऐसा तो नहीं है जिसके पास रहने को घर नहीं है, किसी को के पास खाने को, और ऐसे भी वाकयात मौजूद हैं कि घर से रोने की आवाज़ आ रही थी तो आपने जा सरकारी खजाने में या वो जो माल जहाँ पे जमा होता था, गंदम का जखीरा होता था, वहाँ गए और वहाँ से आपने गंदम की बोरी उठाई और अपने कंधे पे उठा के वो जो ज़रूरतमंद था उसके घर पहुँचाई। तो इस्लाम बुनियादी तौर पर इस पे एम्फसाइज करता है कि ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि वो इन चीज़ों का ख्याल रखे, और जितने भी मटेरियल सोर्सेज उसके पास होते हैं, जितने भी माल होता है, वो लोगों को उनकी फलाह व बहबूद और उनकी बेहतरी के लिए खर्च करना ये स्टेट की जिम्मेदारी है। और ये नहीं है कि सिर्फ इस्लाम की, हर स्टेट की ये जिम्मेदारी है। हमारे यहाँ जो अक्सर शोर पड़ा रहता है ना, उसकी एक रीज़न ये भी है कि लोग अपने पर्सनल बेनिफिट्स के लिए कौमी खजाने को खर्च करना शुरू कर देते हैं, वो हर तरह की सहूलतें लेना चाहते हैं, वो कौमी खजाने पे बोझ बन जाते हैं समटाइम, चूँकि उनके उनका रहन सहन, उनका जो माशरती रिक्वायरमेंट है आज के दौर में वो इतनी ज़्यादा होती हैं कि वो कौमी खजाने पे एक बर्डन बन जाते हैं, और फिर वो जहाँ पे शायद वो एक घर में भी, छोटे से घर में भी गुजारा कर लें, वो बड़े बड़े घर में रहना पसंद करते हैं। और हमने खुद बना के दिए हैं बिंग स्टेट, ऑल दो कि इट इज़ टोटली अननेसेसरी। तो हमने रियासत मदीना की बात सुनी थी, और हमने ये भी सुना था कि शायद प्राइम मिनिस्टर हाउस में कोई यूनिवर्सिटी बनने जा रही है, चूँकि रियासत मदीना बनने जा रही थी, लेकिन पता नहीं वो रास्ते में कहीं इधर उधर हो गई है। तो इतने बड़े हाउस या स्टेट को खजाना या कौमी खजाना बुनियादी तौर पर ये लोगों की वेलबींग के लिए खर्च होना चाहिए, ना कि कुछ लोगों की फलाह व बहबूद पे। और वो लोग जिनके पास कुछ होता है वही कौमी खजाने पे बोझ होते हैं, गरीब कौमी खजाने पे कभी बोझ नहीं होता। एंड दी सेकेंड थिंग इज दैट इन्फोर्समेंट ऑफ जस्टिस, स्टेट्स अटैच सेंटिटी टू द राइट ऑफ प्रॉस्पेरिटी एंड इंश्योर्स इट्स फुल प्रोटेक्शन बट क्लोज ऑल डोर्स रिगार्डिंग द इल मीन्स ऑफ एक्वायरिंग वेल्थ। तो इस्लाम प्रोपगेट्स जस्टिस, और कोई भी किसी गलत तरीके से अगर कोई माल बनाता है तो इस्लाम ने उसको रोक दिया, और इसीलिए कहा कि हल्लाहुल बैया व हर्रम अर्रिबा, कि अल्लाह ने आपके लिए तजारत को हलाल किया और सूद को हराम करार दे दिया। तो कोई भी ऐसा इल्मीन जिससे लोग पैसे कमाते हों, जैसे चोरी है, जैसे कोई डाका है, या आपने किसी का गलत तरीके से आपने किसी को मुनाफा कमाया, तो स्टेट ऐसे बेसिकली इस्लाम सारे ऐसे जो इल्मीन्स हैं उनसे रोकता है। और फिर स्टेट इन द कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड इज बाउंड टू इंट्रोड्यूस मल्टी डायमेंशनल चेंजेस, हेंस इट हैज एन एक्सटेंसिव स्फीयर ऑफ इट्स लीगल एक्शन। सो मिक्स टाइप इकोनॉमी, अ कम्बिनेशन ऑफ पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर फाइंड इट्स ड्यू प्लेस इन इस्लामिक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर। तो इस्लाम बुनियादी तौर पर वो इट्स अ कम्बिनेशन ऑफ पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर, कुछ लोग जो अपने तौर पे भी करना चाहते हैं इस्लाम उनको इनक्रेज करता है कि हाँ ठीक है आप करें, लेकिन उसके लिए कुछ उसूल, सम प्रिंसिपल अर सर,
कि आपने ये नहीं करना कि भाई आप ठीक है जो कुछ आपके मन में आए करें, नहीं, अगर आपने किसी के साथ गलत किया या कोई आपने गलत चीज़ बेची तो बुनियादी तौर पर आपने उसूलों की खिलाफ वर्जी की है और दैट इज़ अनएथिकल एंड इमोरल। तो पॉलिटिकल कल्चर इस्लाम, इसमें भी चेंजेस हमेशा इस पे स्ट्रेस करता रहता है ऑन द प्रोमोशन ऑफ हेल्थी ट्रेंड्स इन द सोसाइटी, के माशरे में हेल्थी ट्रेंड्स जितने भी हैं उनको प्रमोट किया जाना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसलिए इस्लाम हमेशा मारूफ नेकी की तरगीब देता है और लोगों को भी इसी चीज़ की का कहता है कि वो माशरे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नेकी की तरगीब दें। और वो तरगीब किस तरह आती है? वो तरगीब आती है कि जब जो लोग हैं वो खुद उसको प्रैक्टिस भी करते हैं। अगर वो खुद प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो डेफिनेटली वो दूसरे लोगों पे वो इतना असर नहीं छोड़ती, वो चीज़ वो गैर मुअसर हो जाती है कि वो खुद तो कर नहीं रहा। तो इस्लाम इसलिए वो हर इंसान को ये कहता है कि आप पहले खुद अमल करें। वो कहते हैं ना, तअमुरून अन्नास बिल बिर्री व तनसउन अनफुसकुम, के लोगों को तो तुम नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो। और फिर फरमाया, लिमा तकुलून मा ला तफ़अलून, के तुम जो कहते हो वो करते खुद क्यों नहीं करते। तो इस्लाम बुनियादी तौर पर ऐसी हेल्थी ट्रेंड्स, वो चाहता है कि इंसान जो भी है वो पहले खुद अमल करे, फिर साथ अपने मुआशरे में जो बाकी लोग हैं उनको भी वो उसकी तरगीब दे। और इसी तरह इस्लाम कभी ये नहीं है कि स्टैटिक रिलीजन है कि वो उसने कुछ प्रिंसिपल्स दे दिए हैं तो अब आप हम बाउंड हैं कि बस उसको। इस्लाम एक प्रोग्रेसिव रिलीजन है, जो भी डेवलपमेंट होती है मॉडर्न डे में इस्लाम उसको वैलिडेट करता है कि हाँ ठीक है आप आगे बढ़ें। इसी तरह अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कई जगह फरमाया ना कि मैंने तुम्हारे लिए आसमान और ज़मीन को मुसख़्खर कर दिया है, यानी तुम्हारी वो कब्जे में दे दिया है कि जो तुम चाहो घूमो फिरो, इसमें जो तहकीक कर सकते हो जो ढूंढ सकते हो वो ढूंढो। तो वो इस्लाम ऐसा रिलीजन नहीं है जो कि आपको रोकता है कि आप तहकीक ना करें, आप रिसर्च ना करें या आप नई चीज़ें मुआशरे में इंट्रोड्यूस ना करवाएं। इस्लाम लोगों को बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करता है कि मुआशरे में अच्छी चीज़ों को फ़रोग दें। और दैट्स ऑल फॉर टुडे। और आपके पास अगर कोई क्वेश्चन है तो आप करिए, और ईमेल तो नहीं करेंगे आप, डेफिनेटली यू विल आस्क मी ड्यूरिंग क्लास।